वन्दे मातरम् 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 वन्दे। दोस्तों नमस्कार। आज हम देखते हैं एक जाबाज बहादुर लोको पायलट की सूझबूझ से कितनी बड़ी दुर्घटना को बचा लिया गया। इसके संबंध में एक कहानी, ये सच्ची कहानी है। इसी दुर्घटना से संबंधित पहले हम एक वीडियो देखते हैं और उससे आप अनुमान लगा सकते हैं दुर्घटना में यदि बहादुरी से और समझदारी से और चपलता से काम नहीं लिया जाए तो दुर्घटना कितनी भयावह हो सकती है, कितनी भयंकर हो सकती है। आइए देखते हैं पहले ये एक वीडियो, उसके बाद लोको पायलट की पूरी सच्ची कहानी। कर रही हो? ओह माय गॉड! ओह, ड्राइवर निकल पाया कि नहीं? वो निकल रहा है क्या? ईश्वर करे निकल आया हो। ये कर क्या रहा है? एक क्रेन ले जा रहे ट्रक की शैसी एक ऊंची रेल रोड क्रॉसिंग पर फंस जाती है। पटरियों को बाधित कर रहे इस ट्रक में से ड्राइवर कूद गया है। ये कर क्या रहा है? रिकॉर्ड कर रही हो ना? सिर्फ 2 मिनट बाद ट्रेन आती है और ट्रक से टकरा जाती है। ट्रेन पलट जाती है और उसमें से तरल आर्गन लीक होने लगती है जो जानलेवा हो सकती है। आसपास के 50 रूम को 2 घंटे के लिए खाली कराया गया। चिंता ये थी कि कहीं प्रेशराइज गैस वाला एक टैंकर फट ही ना जाए। ट्रेन में 87 डिब्बे थे। ये 2200 मीटर से भी लंबी थी। तो जब ड्राइवर ने ब्रेक लगाए तो इंजन के पीछे वाला वैगन तो रुक गया, लेकिन बाकी 86 एक दूसरे को आगे की तरफ धकेलते गए। इस ट्रक से टकराने से बचने के लिए ये जरूरी था कि ट्रेन ड्राइवर 2 किलोमीटर पहले ही ब्रेक लगाता। इस मालगाड़ी के 17 डिब्बे पटरी से पहले ही उतर जाते हैं। अगर ये कोई यात्री गाड़ी होती तो लोगों की जान जरूर जाती। ट्रक का ड्राइवर तो भाग गया, लेकिन ट्रेन के इंजीनियर की टांग टूट गई और कंडक्टर। दोस्तों आपसे हमारा निवेदन है, आप यूट्यूब चैनल रेलवे न्यू अपडेट पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, कृपया इसे प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में घंटी के आइकॉन बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में पहुंच सके। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, साथ में अपने दोस्तों को वीडियो को शेयर भी कर दीजिए यहाँ से। आइए दोस्तों देखते हैं पूरा वीडियो। दोस्तों ये टैंकर का लोड है, इससे ख़ास तौर से लोको पायलट तो कोई ऐसा होगा जो इससे परिचित नहीं होगा। जब ये लोडेड होता है तो ये लोड कितना महत्वपूर्ण होता है ये तो सभी रेल कर्मचारी जानते हैं। यदि ये दुर्घटनाग्रस्त हो जाए तो कितना भयावह हो सकता है, कितनी भयंकर दुर्घटना हो सकती है, ये लोको पायलट से भला अच्छा कौन जान सकता है। बहादुर लोको पायलट 50 टैंकरों के लोड को लेके आसानी से चल रहा था, अपनी पूर्ण सतर्कता से सिस्टम पूरा सही काम कर रहा था, कहीं पे कोई प्रॉब्लम नहीं थी। लोको पायलट जब चला था तो पूरे सिस्टम को चेक करके चला था, कहीं पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी। स्थिति ऐसी थी, वो मिड सेक्शन में था, एक स्टेशन की ओर बढ़ रहा था। स्टेशन के सबसे बाहरी सिग्नल से लगभग 3000 मीटर दूरी पे था। उसी समय उस लोको पायलट की गाड़ी में एक दुर्घटना घटित हुई। वहाँ पर स्थिति ऐसी थी कि ट्रेन अपग्रेडेंट में थी और प्रथम रोग सिग्नल और स्टेशन के सबसे बाहरी सिग्नल के बीच में 2 पुल थे। स्टेशन घनी आबादी वाला शहर था, लेकिन लोको पायलट के साथ जब वो घटना घटी उस समय वो सबसे बाहरी सिग्नल से लगभग 3000 मीटर की दूरी पे था। उसी समय वो घटना घटी
जिस लोको पायलट काम कर रहा था वो लॉन्गवुड में था। लोको पायलट समझते हैं लॉन्गवुड में और 4000 हॉर्स पावर के लोको से उस ट्रेन को खींच रहा था। उसी समय लोको पायलट साइड से एकाएक इंजन रूम के दरवाजे खुले और लोको पायलट के लुकिंग ग्लास पर ट्यूब ऑयल फैल गया भयंकर तरीके से। लोको पायलट ने सतर्कता दिखाते हुए तुरंत ट्रेन में ब्रेक्स लगाए और सबसे पहले गाड़ी को खड़ा किया। और जैसे ही गाड़ी को खड़ा किया तो लोको पायलट देखता है गाड़ी खड़ी हो चुकी है, परंतु लोको में से धुआं जैसा महसूस हो रहा है। लोको पायलट देखता है लोको में से धुआं महसूस हो रहा है, परंतु लोको पायलट घबराता नहीं है और उतर के जैसे ही लोको को चेक करने जाता है उससे पहले वहाँ पे जहाँ पे लोको खड़ा था सामने एक गांव है और गांव के लोग खेतों में काम कर रहे थे। उन्होंने भी उस नज़ारे को देखा। नज़ारा बड़ा भयंकर था। लोको में से आग निकल रही थी और आग के साथ में धुआं, जिसे लोको पायलट गाड़ी खड़ी होते समय ट्यूब ऑयल लुकिंग ग्लास पे आने के कारण देख नहीं पाया था। जैसे ही लोको पायलट ने देखा उससे पहले गांव के कुछ लोग दौड़ के आते हैं। सही करने की जगह गांव के अनजान लोग भी उस समय गलत कर जाते हैं। वहाँ पे एक पानी का गड्ढा था। लोग बाग जो खेतों में काम करते हैं तो पानी पीने के लिए कोई ना कोई बर्तन साथ में ले जाते हैं। तो ऐसे ही गांव वाले ने सबसे बड़ी गलती की, गड्ढे में से पानी भर के और आग को बुझाने के लिए उसके ऊपर फेंक दिया। लोको पायलट लोग इस बात को समझते हैं कि वो आग पानी से नहीं बुझाई जा सकती थी, लेकिन लोको पायलट ऐसे में क्या करता, जब पानी फेंक दिया तो आग और भयंकर हो गई। लोको पायलट ने अपनी सूझबूझ और समझदारी का परिचय दिया और लोको पायलट जब अपने इंजन की कैबिन की ओर दौड़ा तो लोगों ने लोको पायलट को पकड़ लिया और आग से इंजन से दूर ले जाने लगे। तभी लोको पायलट ने सबको समझदारी से और सूझबूझ से समझाया कि आप मुझे छोड़िए, इस आग को बुझाना बहुत ज़रूरी है, ये बड़ी ख़तरनाक हो सकती है। क्योंकि आग काफ़ी अच्छी फैल गई थी, लोग बाग काफ़ी डर गए थे। तो लोको पायलट ने पूरा बोरा नहीं बताया उनको कि ये आग कितनी भयंकर दुर्घटना हो सकती है, लेकिन कुछ समझदार लोग समझ गए थे क्योंकि पीछे पेट्रोल के लोडेड टैंकर भरे हुए थे। यदि एक भी टैंकर आग पकड़ लेता तो बड़ी दुर्घटना हो सकती थी। जब लोको पायलट ने लोगों को समझाया तो कुछ लोग फिर भी पीछे से पानी लेके भाग रहे थे। लोको पायलट ने बड़ी मुश्किल से उनको सबसे पहले रोका कि ये आग पानी से नहीं बुझ सकती है, आप रुकिए। और लोको पायलट कैबिन में गया और कैब से अग्निशामक उठा के लाया। लोको पायलट वहीं पे हड़बड़ी में थोड़ा एक बार भूल कर गया, एक अग्निशामक उन्होंने उसके ऊपर स्प्रे किया और वो अग्निशामक सही से उसके संबंध में लोको पायलट से पूछने पर बता नहीं पाया कि उसने कौन सी गलती की जिससे वो आग पे काबू नहीं पाया। आग काबू नहीं हुई और आग बराबर जलती रही। उसी समय लोको पायलट का दिमाग में सबसे अच्छी समझदारी जो निकल के आई उसका उन्होंने प्रयोग किया और यहीं पे उसकी सतर्कता और सूझबूझ का उसने सही परिचय दिया। और लोको पायलट की उस सूझबूझ भरी समझदारी और वीरता के कारण, बहादुरी के कारण ही उस आग पर काबू पाया जा सका। लोको पायलट अपने सहायक को साथ में लेके और 2 अग्निशामक निकाल के आग की ओर बढ़ते हैं। और सबसे बड़ी समझदारी, लोको पायलट
उधर से चढ़ता है, रिस्क लेके, जिधर से कोई दरवाज़ा नहीं है, जिधर उसका लोको पायलट का लुकिंग ग्लास था उधर से लेके, और वो सहायक लोको पायलट को पहले से ही समझा देता है कि दोनों तरफ से हम एक साथ में दोनों अग्निशामक का प्रयोग करेंगे। लोको पायलट उधर से बड़ी मेहनत से चढ़ के और तैयार होता है। ऐसे में सहायक लोको पायलट साथ में दूसरी तरफ से घूम के तैयार है। जैसे ही लोको पायलट का इशारा मिलता है, सहायक लोको पायलट अपने अग्निशामक को चालू कर देता है। जैसे ही सहायक लोको पायलट अग्निशामक को स्प्रे करता है, उसी के साथ साथ लोको पायलट भी अपने अग्निशामक को भी आग पर स्प्रे करता है। इसी बीच गांव के लोगों को समझ में आ गया था कि पीछे पेट्रोल टैंकर हैं और सारे लोडेड हैं। यदि आग लग गई तो ये दुर्घटना बड़ी भयावह हो सकती है, भयानक हो सकती है। और आग फैलने में कोई ज़्यादा कसर नहीं रही थी, काफ़ी अच्छी भयानक हो गई थी। लेकिन लोको पायलट की सूझबूझ ने उस आग पर काबू पा लिया। जब दोनों तरफ से 2 अग्निशामक स्प्रे किए गए तो आग बुझ गई थी। आपको इसी बीच बता देता हूँ, आग जो लगी थी वो एक्चुअली लोको के लेफ़्ट साइड में एकाएक क्रैंकेस डोर भ्रष्ट हो गए थे। एक्सप्लोजन डोर और क्रैंकेस डोर, एक्सप्लोजन डोर भ्रष्ट हो जाते हैं, लेकिन क्रैंकेस डोर भी भ्रष्ट हो जाए तो ये एक बड़ी दुर्घटना है। और इतने भयंकर ब्लास्ट हुआ था उस समय। उसमें गांव के लोगों से पूछताछ में बताया तो उन्होंने बताया था कि इतना भयंकर ब्लास्ट था कि खेतों तक आवाज़ आई थी, दरवाज़ा खुलने की तक। उसी समय पुलिस प्रशासन भी बड़ा मुस्तैद निकला। किसी ने पुलिस प्रशासन को सूचित कर दिया था, या तो रेलवे की तरफ से या फिर गांव के किसी समझदार व्यक्ति ने, जिससे जब तक हम दुर्घटना स्थल पर पहुंचे तब तक एसडीएम अपने साथ में लगभग 75 कांस्टेबल के साथ में पूरी गाड़ी को कवर किए हुए थे। ये प्रशंसनीय है वहाँ के प्रशासन का भी, जिन्होंने तत्परता से इस दुर्घटना पे संज्ञान लिया, वरना ये दुर्घटना काफ़ी भयावह हो सकती थी। लोको पायलट की सूझबूझ और बहादुरी। लोको पायलट इतने खतरनाक समय में सबसे बड़ी समस्या जो उस तेल में लगी आग पर पानी डाल दिया, वो और भी ज़्यादा भड़क गई आग। लोको पायलट की इसी में सूझबूझता दिखाई देती है कि उन्होंने भी यदि गांव वालों का साथ दिया होता तो वो और भी भयंकर हो सकती थी। लेकिन लोको पायलट एक अच्छा ट्रेंड होता है, जिसने अपनी उस ट्रेनिंग का लाभ उठाया जो उसको दी गई थी। उसी समय एसडीएम साहब ने कुछ लोगों के बयान लिए थे, तो उसी समय उनको अवगत करा दिया गया था कि आप एक कॉपी हमारे लिए भी इसकी बनवा दी जाए। तो उसी समय लोको पायलट बड़ा घबराया हुआ था जब हम पहुंचे थे, क्योंकि आग बुझ चुकी थी। तब वो अपने होश में आया कि ये कितनी बड़ी दुर्घटना हो सकती थी। जब आग लगी थी तो वो अपने जोश में था उस आग को काबू करने के में, लेकिन जब आग बुझ गई थी तो उसको होश आ गया था कि ये दुर्घटना कितनी बड़ी हो सकती थी। लोगों को आप यदि इस टैंकर में आग लग गई होती तो ये गांव को नहीं पूरे एरिया को एक बार भ्रष्ट कर सकता था। आप समझ सकते हैं एक टैंकर में कितना पेट्रोल होता है, और पेट्रोल आग पकड़ने का मतलब क्या हो सकता है। ये लोको पायलट को
जब होश में आया आग बुझाने के बाद में, तब उसको एकाएक दिमाग में आया, तो वो बड़ा घबराया हुआ था। खैर कोई बात नहीं है, दुर्घटना बच गई थी। रिलीफ चारों तरफ से मिल गया था लोको पायलट को, तुरंत प्रभाव से रिलीफ दे दिया गया था। वहाँ पे एक रिलीफ पावर भेज दी गई थी। अग्निशमन को भी सूचित कर दिया था, लेकिन वहाँ पे अग्निशमन पहुँच नहीं सकता था, ऐसा उबड़ खाबड़ एरिया था। ये आग इससे भी भयानक हो सकती थी और पूरे एरिया को तबाह करके रख देती, जिसके परिणाम क्या होते ये आप सोच सकते हैं। लोको पायलट की सूझबूझ इसमें कितनी रही, ये इससे दर्शाता है कि गांव के काफ़ी महानुभाव और जहां तक मैं तो सोचता हूं पुलिस प्रशासन के लोग भी ये कह रहे थे कि गांव के पास में इसको नहीं खड़ा करना चाहिए था, लेकिन लोको पायलट का निर्णय बिल्कुल सही था, क्योंकि गाड़ी अपग्रेडेंट पे थी और गांव से थोड़ा पहले खड़े हो गई थी। यदि गांव के बीचों बीच में गाड़ी खड़ी हो जाती, क्योंकि आग लगते ही लोको को बंद करना लोको पायलट के लिए बहुत अनिवार्य है। सबसे पहले लोको पायलट को लोको को ही बंद करना है। अपग्रेडेंट में गाड़ी थी, लोको पायलट लोको बंद कर देता और यदि रनिंग में छोड़ देता तो संभवतः हो सकता था कि गांव के बिल्कुल बराबर में जाके खड़ा हो जाता लोको और ट्रेन, या फिर लोको यदि पुल पे जाके खड़ा हो जाता। 2 पुल आगे थे, दोनों पुलों में से किसी पे भी यदि खड़ा हो जाता जाके, तब आग पे काबू करना संभव नहीं होता और ये दुर्घटना बहुत भयानक हो सकती थी। लोको को स्टेशन पे पहुंचा के और लोको को काट लिया गया। प्रथम दृष्टता में लोको पायलट को ही उसका दोषी माना जा रहा था, लेकिन फिर भी सभी ने धैर्य दिखाया, क्योंकि जब लोको को चेक किया गया तो वहाँ पे काफ़ी वायर्स जो लाइट वगैरह के होते हैं वो जले हुए पाए गए, जिससे एक अनुमान लगाया गया कि स्पार्किंग की वजह से ये दुर्घटना हो सकती है। एक संभावित कारण था, लेकिन उस जांच को वहीं पे रोक दिया गया और 2 साइड से लगभग एक्सपर्ट को बुलाया गया, लेकिन वहाँ पे कोई भी निर्णय उसका नहीं हो सका। और आखिरी जो निर्णय लिया गया वो ये कि जब लोको को उसके होम साइड में भेजा जाएगा तो वहीं पे इसकी जांच होगी। लोको को होम साइड भेजा गया। लोको को होम साइड भेजने के बाद में जब उसकी जांच हुई तो दोस्तों आप इस पावर को कम मत समझिए, कम मत आंकिए। 2600 हॉर्स पावर से लेके और 5500 हॉर्स पावर तक आप एक पावर हाउस पर बैठे रहते हैं। जो इस पे काम करता है लोको पायलट, वो इतने बड़े पावर हाउस पर होता है। 2600 हॉर्स पावर से लेके और 5500 हॉर्स पावर। आप सोच सकते हैं कि इतना बड़ा हॉर्स पावर पे लोको पायलट कार्य करता है और अपनी सूझबूझ से इसको ऑपरेट करता है। यदि ये पावर बिखर जाए तो आप समझिए इसके क्या परिणाम हो सकते हैं। इसी क्रम में जब लोको होम साइड पहुंचा तो वहाँ पे चेक किया गया तो उसमें पाया गया लोको में जो मिला वो सबसे बड़ा भयानक था। लोको का एक सिलेंडर नंबर 4 सिलेंडर पावर स्ट्रोक के समय लीक कर गया, फट गया था। लेफ़्ट साइड का सिलेंडर नंबर 4 पावर स्ट्रोक के समय फट गया था और जैसे ही पावर स्ट्रोक के समय फायरिंग हुई उसी समय वो फटा। जैसे ही वो फटा आग ल्यूबल संप में फैल गई थी, स्पार्किंग ल्यूबल संप में फैल गई थी और उसी का परिणाम था आग के साथ में इतनी गैस लीक कर गई थी जिसको एग्जॉस्ट मोटर बाहर नहीं निकाल पाई। इसीलिए एक्सप्लोजन डोर नॉर्मली कभी कभार खुल जाते हैं, लेकिन क्रैंकस डोर भी साथ में फट के निकल जाए तो बड़ी दुर्घटना का ही संकेत था। इसीलिए जब प्रथम दृष्टता में लोको पायलट को दोषी माना जा रहा था, वो जांच रोक दी गई थी। इसी को देखते हुए
कि ऐसा कैसे हो सकता है कि क्रैंकशाफ्ट डोर भी फट गए थे। तो उसका परिणाम यहाँ निकल के आया, जैसे ही सिलेंडर फटा, पावर स्ट्रोक के समय स्पार्किंग हुई, उसी समय आग फैली और नीचे आग को संप में पकड़ लिया गया। लोको पायलट ने जो समझदारी दिखाई, वो सबसे ज़्यादा समझदारी नोट पॉइंट ये है, लोको पायलट ने सबसे पहले लोको को बंद किया, जिससे फ्यूल की सप्लाई को उसने काट दिया। जो लोगों की फ्यूल टैंक में फ्यूल भरा था वो आग को ना पकड़े। दूसरी गलती जो गांव के लोग कर रहे थे, तेल की आग में पानी डाल के बुझाने की, उसको लोको पायलट ने सबसे पहले रोका, जो सबसे आवश्यक था। लोको पायलट की दूसरी समझदारी, जब उन्होंने एक अग्निशामक का प्रयोग किया तो देखा आग काबू में नहीं हो रही है। आग इतनी भयानक होते हुए भी लोको पायलट उसे छोड़ के दूर नहीं हटा और अपनी बहादुरी का परिचय दिया था। दोस्तों, हम सोच नहीं सकते हैं, जैसी लोगों की हालत हमने देखी थी, उसे देख के लगता नहीं था लोको पायलट नज़दीक गया होगा। लेकिन ये भी सच है कि नज़दीक नहीं गया होता तो उस आग को काबू नहीं किया जा सकता था। लोको पायलट उस आग के नज़दीक गया। और सबसे बड़ी समझदारी, यदि एक तरफ से लोको पायलट ने आग पे काबू करने का कोशिश की होती तो संभवतः नहीं काबू कर पाता। लेकिन लोको पायलट और सहायक लोको पायलट की बहादुरी और समझदारी का यही एक परिचय है कि उन्होंने आग पे दो तरफा आक्रमण किया और आग को काबू कर लिया। उसकी जब जांच रिपोर्ट पूरी आ गई थी साइड से, तो उस लोको पायलट को इनाम दिया गया रेलवे की तरफ से। लोको पायलट को बहादुरी प्रशस्ति पत्र भी दिया गया। वो लोको पायलट सराहनीय है। वो लोको पायलट सल्यूट के काबिल है। भारतीय रेल का लोको पायलट की सतर्कता और बहादुरी इससे उभर के आती है सामने। लोको पायलट हल्के में नहीं लेना चाहिए। लोको पायलट बहुत तेज़ होता है और बहुत बहादुर होता है और बहुत तेज़ी से इसका दिमाग चलता है। इन सभी दुर्घटनाओं से ये सिद्ध होता है, इन दुर्घटनाओं को बचाने से ये सिद्ध हो चुका है। दोस्तों, और भी ऐसे किस्से आपके सामने आते रहें, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें।